तो बच्चों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक जीसीपी और 2 ठो ट्रक आ चुका है और यहाँ पर बहुत सारा मिट्टी। तो बच्चों आप सभी को बता दें यहाँ पर इस नदी में पुल का निर्माण करना है इसी जगह। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। तो चलो फटाफट से काम को शुरू करते हैं। तो बच्चों सबसे पहले इसी जगह पर इस मिट्टी को डंप कर देना है। तो चलो फटाफट से डंप करते हैं। तो चलो इस लाल वाले ट्रक में भी मिट्टी को भर लेते हैं। ओह नो, ये क्या हो गया? तो चलो इस ट्रक का भी फटाफट से अनलोड करते हैं।